साइड में जब झुकते थे तो यहाँ पे पेन होता था, या ज़्यादा देर खड़ा हो गए तो यहाँ पे पेन होना स्टार्ट हो जाता था। ओके। बैक पेन। तो अभी तो ठीक है, पहले से मतलब बहुत। पहला सेटिंग में आपको बहुत ज़्यादा फर्स्ट पहला रिलीफ। सेटिंग में बहुत ज़्यादा रिलैक्स हुआ, पेन नहीं होता था। और अभी जो नमक पानी से बोले सिकाई करने, उससे तो बहुत रिलीफ हो गया। ओके, ठीक है। तो हम लोग कोशिश करेंगे आगे जाके इसको पूरा 100% क्योर जी करने जी, के लिए। इसका तो मैं रिव्यू देख, तो मैं यहाँ पे सर्च कर रहा था कि सिलीगुड़ी में कौन सा सेंटर है ऐसा, तो आपका मिला तो मैं आया था, यहाँ पे विजिट किया था। ठीक है, और बड़ा अच्छा लगा हमको यहाँ पे आपका ट्रीटमेंट थैंक कराए यू तो सर। बड़ा। आप सावधानी में रहिए, जी ठीक जी। है।